दोस्तों हमारे इंडियन रेलवे का नेटवर्क इतना बड़ा है कि इसका अंदाजा इससे आप लगा सकते हैं कि रोजाना तकरीबन 12,617 ट्रेन ट्रैक पर रोजाना दौड़ती हैं, जो कि तकरीबन 23 लाख पैसेंजर को अपने गंतव्य तक पहुंचाती हैं, जिसके कारण से हमारे भारतीय रेलवे वर्ल्ड में 4th लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क है। लेकिन क्या आप जानते हैं हमारे भारतीय रेलवे हमारे भारत में ही नहीं बल्कि भारत से विदेश भी जाती है। तो चलिए आज हम जानते हैं भारत से कौन कौन सी ट्रेन विदेश जाती है। फर्स्ट, इंडिया से बांग्लादेश। इंडिया से बांग्लादेश 2 ट्रेन चलती है जो कि भारत की कोलकाता सिटी से बांग्लादेश की ढाका सिटी को जोड़ती है। इस रूट में 2 ट्रेन चलती है, एक मैत्री एक्सप्रेस जिसे फ्रेंडशिप एक्सप्रेस भी कहा जाता है, जिसे 2008 में शुभारंभ किया गया था, जो लोगों के बीच बहुत ही लोकप्रिय रहा, जिसके कारण से दूसरा ट्रेन 2017 में बंधन एक्सप्रेस की शुरुआत की गई। यह ट्रेन सप्ताह में 6 दिन चलती है, जो कि कोलकाता सिटी से 375 किलोमीटर यात्रा करके बांग्लादेश की ढाका सिटी तक जाती है। इस ट्रेन में स्लीपर एवं एसी कोचेस मौजूद हैं। सेकेंड, इंडिया पाकिस्तान। जी हाँ, इंडिया पाकिस्तान के बीच 2 ट्रेन चलती हैं, एक है समझौता एक्सप्रेस और दूसरा है थार एक्सप्रेस। यह ट्रेन पूरी दुनिया में लोकप्रिय है क्योंकि इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर वर्ल्ड मोस्ट डेंजरस बॉर्डर में भी गिना जाता है, जिससे यह ट्रेन बहुत ही लोकप्रिय हो जाता है। समझौता एक्सप्रेस 22 जुलाई 1976 को स्टार्ट किया गया था और इसे कई विवादित के कारण इस ट्रेन को बंद किया गया और कई बार इसे चालू किया गया। वर्तमान समय में यह ट्रेन प्रचलित में है। यह ट्रेन साप्ताहिक है, मीन्स ये सप्ताह में 1 दिन ही चलती है, जो कि अमृतसर के अटारी जंक्शन से पाकिस्तान के लाहौर सिटी तक जाती है। यह ट्रेन कुल 27 किलोमीटर की यात्रा करती है, जिसमें तकरीबन 4 घंटा 10 मिनट का समय लगता है। लेकिन इस ट्रेन में यात्रा करने के लिए सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका वीजा अनिवार्य है। अगर आपके पास वैलिड वीजा हो तभी इस ट्रेन का टिकट आपको मिलता है। दोस्तों आने वाले कुछ समय में हमारे भारतीय रेलवे बहुत सारे देश को भी कवर करेंगे, जैसे कि आने वाले कुछ साल में ही आप देख पाएंगे इंडिया टू नेपाल। जी हाँ, इंडिया से काठमांडू सिटी के बीच रेल लाइन स्थापित की जाएगी, जो कि कुछ साल में ही स्टार्ट हो जाएगी। फिर इसके बाद इंडिया टू भूटान, इंडिया टू म्यांमार, इंडिया टू वियतनाम और इंडिया टू चाइना हाई स्पीड रेलवे कॉरिडोर। साथ ही आपको इंडिया से थाईलैंड आप ट्रेन से ही यात्रा कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ सालों का समय लग सकता है क्योंकि ये रूट बहुत ही घने जंगल एवं पहाड़ों से घिरा हुआ है। दोस्तों तो ये एक छोटी सी नॉलेजेबल वीडियो थी। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियो हमेशा आपको मिलते रहे। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई टॉपिक के संग। तब तक के लिए जय हिंद।